नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे नए वीडियो में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको एक शानदार जगह की सैर कराने वाले हैं, जहां आप कई बेहतरीन ट्रैक्टर्स देखने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देर के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अब कुछ शानदार सिनेमैटिक शॉट्स का आनंद लीजिए, उसके बाद मिलते हैं वीडियो में। देख भाई, आपकी नजर में नहीं सबसे जानदार ट्रैक्टर कौन सा है मानो आप? भाई मेरी नजर में ट्रैक्टर हर एक जानदार है, सिर्फ ड्राइवर का दिमाग और ड्राइवरी जो ड्राइविंग स्किल होया करा उनके ऊपर डिपेंड करा।